हाय फ्रेंड्स, इट्स निकुंज। आई एम रेडी विथ माय फोर्थ पोयम। आई रोट दिस पोयम ऑन आवर चाइल्डहुड। होप यू ऑल विल लव इट। मैंने सोचा बैठे बैठे आज क्या किया जाए, तो चलो आज हम सब फिर से बचपन में लौट आएं। चलो हम सब फिर से बचपन की यादों में खो जाएं। सबसे सुनहरा पल है बचपन, बीते कल का सुकून है बचपन। दोस्तों के संग खूब समय थे बिताते, फूलों पर बैठे तितलियाँ थे उड़ाते। भाई बहन संग मिलकर मम्मी पापा को बहुत सताते, यारों संग अपनी एक नई दुनिया बसाते। स्कूल न जाने का रोज़ नया बहाना बनाते, हर रोज़ यारों संग साइकिल का रेस लगाते। बारिश होने पर कागज़ का नाव बनाकर तैराते, हवाई जहाज़ बनाकर पूरे घर में उड़ाते। आधा पादा किसने पादा करके खुद ही दोषी पाए जाते। सकल अकब बूम बूम वाली पेंसिल हमारी ड्रीम हुआ करती थी, तब जिंदगी बहुत ही सिंपल और हसीन हुआ करती थी। राजा मंत्री चोर सिपाही खेलने का एक अलग ही एडिक्शन था। चोर आने पर राजा वाली मुंह बनाना भी हमें खूब आता था। जॉनी जॉनी यस पापा राइम्स नहीं, इमोशंस हुआ करते थे। कार्टून्स भी पहले कमाल के आते थे, अभी के कार्टून से ज़्यादा तो पहले के कार्टून हंसाते थे। ट्रूथ एंड डेयर भी खिलने खिलखिलाने का जरिया था। क्लास में बैठ के टिफिन खाना भी टाइम पास के लिए काफ़ी बढ़िया था। फेविकॉल उंगलियों पर गिर के उसके सूख जाने के बाद कॉम्पस से उसका ऑपरेशन होता था। एक दूसरे का निक नेम रख कर उस पर हंसने का भी अलग ही मज़ा आता था। क्रिश मास्क पहनकर बिल्कुल सुपर हीरो वाली फीलिंग आती थी। विद्या कसम खाकर उस समय सारे झगड़े सुलझाए जाते थे। ये वो उम्र थी जहां लड़का लड़की को साथ बिठाना पनिशमेंट माने जाते थे। कुछ अटपटा कर दो तो पूरे क्लास के सामने बेइज्जती मारी जाती थी। बॉल पेंसिल, तेरी शादी कैंसिल, इस शरारत में बड़ा मज़ा आता था। फिर कुछ भी करके उससे वापस बदला लिया जाता था। क्लास से निकल कर रेस लगता था कि कौन पहले पहुँचता है वॉशरूम तक। क्लास लेट आने पर टीचर को देखकर दिल करता था धक धक। ज़्यादा डिमांड नहीं थी अपनी, ज़्यादा डिमांड नहीं होती थी अपनी, बस एक अच्छे से पेंसिल बॉक्स बहुत थी। खाओ पियो खेलो कोई कुछ नहीं कहता था, क्योंकि तब नदानियाँ करनी ही अपनी जॉब थी। तब पबजी वगैरह नहीं था यार, उस समय तो स्नैक्स में भी नहीं होते थे लेवल 2 पार। पहले कहानियाँ सुनकर सोते थे, अब अपनी कहानियों पर रोते हैं। पहले तो हर दिन त्यौहार सा लगता था, अब खुश होने के लिए त्यौहार चाहिए होता है। उम्र छोटी थी पर सपने बड़े देखा करते थे। ये दुनिया अपना ना था, हम तो बस खिलौनों पे मरते थे। बचपन याद आया तो याद आया मुझे भाई बहन संग मस्ती करना और लड़ना, शैतानियाँ करके माँ की गोद में जा लिपटना। साथ ही याद आई वो यादें जो दोस्तों संग बिताई। ना फिर रोके रुके ये आँखें झट से भर आई, ना फिर रोके रुके ये आँखें झट से भर आई, झट से भर आई।